सो हेलो एंड वेलकम बैक टू एवरीवन। तो आज का जो वीडियो होने वाला है, मैं इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा कि जो ड्राइंग्स होता है, ड्राइंग को से कैसे हम लोग बीओक्यू बनाते हैं। ठीक है, उसमें क्या अप्रोच होना चाहिए। ठीक है, तो ये प्रैक्टिकल वीडियोस है, नॉट ऐसा नहीं है कि जस्ट सिंपली बता दिया। ये पूरा प्रैक्टिकली वीडियो है, ये प्रोजेक्ट मैंने किया हुआ है, उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले बीओक्यू बताने के लिए सबसे पहले ड्राइंग को ओपन कर बनाने के लिए ड्राइंग को ओपन करते हैं। ठीक ठीक है, तो मैं आपको पहले ड्राइंग समझा देता हूँ, फिर ड्राइंग को समझाने के बाद फिर मैं आपको बीओक्यू की तरफ लेके जाऊँगा। ठीक है, तो ये देखिए, ये ड्राइंग है एक। ये पहले मैं बेसिक्स से जाता हूँ। ठीक है, इसमें क्या है, इसमें एक चार बिल्डिंग्स है। ठीक है, इसमें पहले मैं बता दे रहा हूँ ओवरऑल ये ड्राइंग क्या है। बिल्डिंग वन, ठीक है, ये बिल्डिंग वन है, ये पूरा बिल्डिंग वन है। ठीक है, उसके बाद से ये पूरा बिल्डिंग टू है, उसके बाद से ये बिल्डिंग थ्री है, फिर उसके बाद से ये बिल्डिंग फोर है। ठीक है, तो हम लोग लेंगे एक बिल्डिंग, तो बिल्डिंग वन। ठीक है, ये बिल्डिंग वन। अब बिल्डिंग वन के अंदर, ठीक है, ये बिल्डिंग वन है, मैं इसको लेके चल रहा हूँ। अब इस बिल्डिंग वन के अंदर यहाँ ब्रेकअप दिया हुआ है, अलग अलग फ्लोर्स है। ठीक है, तो अलग अलग फ्लोर्स है। जैसे ये बिल्डिंग्स वन हो गया, इसमें मैं फर्स्ट फ्लोर, ये हो गया फर्स्ट फ्लोर। ये बिल्डिंग वन के अंदर फर्स्ट फ्लोर है। ठीक है, अब इस फर्स्ट फ्लोर के अंदर अलग अलग बी एच के है। ठीक है, जैसे देखिए यहाँ पे कितना थ्री बी एच के, यहाँ पे थ्री बी एच के है फर्स्ट फ्लोर के अंदर। ये समरी सीट मैं बताऊंगा, ये टोटल कितने रूम है, कितने जो भी है रूम का डिटेल, और समरी सीट बनाएंगे। फिर उसके हिसाब से समरी सीट बनाने के हिसाब से तब बी क्यू बनाएंगे। ठीक है, तो ये ड्राइंग का थोड़ा सा एक्सपेंशन करते हैं। फर्स्ट फ्लोर में क्या है, तो ये देखिए, ये चार पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। तो ठीक है, यहाँ पे देखिए, ये पहला क्या है, ये लिविंग रूम है। उसके बाद से बेडरूम वन है, बेडरूम टू है, टू बेडरूम वन लिविंग रूम। ठीक है, ये फर्स्ट हो गया। तो उसके बाद से सेकंड आ गया, लिविंग रूम है, लिविंग रूम है, बेडरूम वन है, और मास्टर बेडरूम है। ठीक है, ठीक है, तो ये हो गया सेकंड। ऐसे थर्ड फोर्थ, तो ये समरी सीट में पूरा कंसीडर करेंगे। ठीक है, तो मैं पहले समरी सीट आपको दिखाता हूँ, समरी सीट दिखाने के बाद फिर मैं आपको बीओक्यू बताऊंगा। तो ये है समरी सीट। ठीक है, तो जब हम लोग फर्स्ट बिल्डिंग वन का फ्लैट फर्स्ट में देख रहे थे, तो इसमें देखिए यहाँ पे सारे डिटेल मेंशन होती है। मास्टर बेडरूम, बेडरूम वन, लिविंग, डाइनिंग एंड बेडरूम टू। ठीक है, अब इसमें एरिया डिस्क्रिप्शन हो गया, फिर से उसके बाद से एरिया हो गया, उसके बाद से जो टी आर होता है, लोड कैलकुलेशंस होता है, वो हीट लोड कैलकुलेशन जो सीट्स आता है उसके थ्रू हम लोग किए हुए हैं। तो यहाँ पे एज पर हीट लोड कैलकुलेशन, यहाँ पे चारों एरिया का आ गया है। उसके बाद से मशीन का सिलेक्शन होता है। ठीक है, इंडोर यूनिट कितना कौन सा टाइप का लगेगा, मशीन का टाइप हो गया और उसका मॉडल नंबर हो गया, फिर उसका टी आर हो गया और क्वांटिटी हो गया। तो यहाँ पे टोटल टी आर हो गया। टोटल टी आर और टोटल एच पी, ये दोनों निकालते हैं। तो एच पी कैसे निकालते हैं, ठीक है, यहाँ पे टोटल टी आर और टोटल एच पी यहाँ पे लेके डाइवर्सिटी लेके यहाँ पे, तो 8 HP का मशीन आपका ये हो गया, सिलेक्शन हो गया किसमें, आपका हो गया फर्स्ट फ्लैट में। तो ऐसे फर्स्ट फ्लैट वन टू थ्री फोर, यहाँ पे चारों फ्लैट का मिला के कितना एचपी का मशीन यहाँ पे टोटल हो रहा है, यहाँ पे एचपी हो गया टोटल एचपी 33.72। तो ऐसे समरी बनाते हैं ड्राइंग्स के हिसाब से। अब ये समरी के हिसाब में फर्स्ट फ्लैट का कंसीडर करता हूँ। अब इस फ्लैट के हिसाब से बीओक्यू बनाएंगे, क्योंकि बीओक्यू में वही होगा ना कि जो हम लोग मशीन लगा रहे हैं। तो अब यहाँ पे दो फ्लैट वन का ध्यान दीजिए, फ्लैट वन का आ गया। तो फ्लैट वन में जितने भी टी आर निकले उस मशीन से, मशीन में इंडोर कैन कैन कितना मशीन है, यहाँ पे कितना मशीन यहाँ पे ले लिया मॉडल नंबर का, यहाँ पे 2 3 4 5 मशीन है। ठीक है, इंडोर और एक आउटडोर 8 HP के। तो टोटल क्वांटिटी 2 3 4 5 इंडोर और एक आउटडोर।
अब इसके हिसाब से एक मशीन एक फ्लैट का निकालने है तो 1 2 3 4 का BOQ में हम लोग ऐड कर सकते हैं। ठीक है, तो अब चलते हैं BOQ की तरफ। तो देखिए, हर एक कंपनी में BOQ का फॉर्मेट्स होता है। उस फॉर्मेट्स पे हम लोगों को काम करना पड़ता है। ठीक है, तो सबसे पहला हम लोगों ने ड्राइंग्स देखा, ड्राइंग से एनालाइज किया कि हम लोग का बिल्डिंग वन में फ्लैट वन में कितना एरिया में कितना लोड कैलकुलेशन करने के बाद से कितना हम लोग का मशीन से आ रहा है। ठीक है, उसके हिसाब से तो मैं एक सिंपल एग्जांपल्स ले रहा हूँ, इसके ऐसा ही BOQ बनता है। इसके हिसाब से जैसे देखिए, एक मैं फॉर्मेट्स आपको बता दूँ, अगर एक समझ गए तो कोई भी आएगा, आसानी से बना सकते हैं। तो ठीक है, तो इसमें होता क्या है कि सबसे पहले देखिए, इसमें मशीन का आता है कि मशीन का कितना कॉस्टिंग्स होता है, जैसे इंडोर और आउटडोर का। उसके बाद से मशीन जितने भी प्रोजेक्ट में चीज़ें लगने वाली है, तो जैसे कि आपका पाइपिंग हो गया, इंसुलेशन हो गया, इंस्टॉलेशन हो गया, गैस हो गया, आपका इंडोर इंस्टॉलेशन हो गया, आउटडोर इंस्टॉलेशन हो गया, टेस्टिंग कमीशनिंग हो गया, तो ये सारे ओवरऑल कॉस्ट इसमें आएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम VRB यूनिट्स का लेते हैं। ठीक है, तो ये VRB आउटडोर यूनिट्स आ गया। अभी इसमें इसमें मशीन का कॉस्ट है, कॉस्ट हो गया। ठीक है, तो एग्जांपल के तौर पे समझिए कि ये जो मशीन है, ये आउटडोर 10 HP का मशीन है 1.1 में, और ये साइड डिस्चार्ज है। तो मशीन है 10 HP का। ठीक है, और VRB क्या है, तो इसका कॉस्ट होता है सप्लाई रेट, इसमें क्वांटिटी और सप्लाई रेट और अमाउंट। तो देखिए, अभी इसमें मशीन का कैसे कंसिडर, जैसे हर एक कंपनी का मैं आपको डिटेल में बताता हूँ, इसका कोई एक्सप्लेनेशन आपको कोई भी आदमी नहीं करेगा। ठीक है, इसमें देखिए ये क्या चीज़ है। BOQ के साइड्स में लेते हैं लिस्ट प्राइस, LP मतलब लिस्ट प्राइस, DP मतलब डीलर प्राइस, CP मतलब कॉस्ट प्राइस, लिफ्टिंग एंड शिफ्टिंग, और लेबर प्राइस। ठीक है, तो ये सारे साइड्स में ले लेते हैं। लिस्ट प्राइस का मतलब होता है कि जितने भी मशीन है उसका, जैसे इंडोर हो गया या आउटडोर हो गया, हर एक डीलर का रेट होता है, उसमें लिस्ट होता है कितना। जैसे एग्जांपल ये कितना है, 2,84,800 रुपया, ये लिस्ट प्राइस है। ठीक है, और डीलर का प्राइस कितना होता है, जो डीलर देता है प्राइस पे, ठीक है, ये जैसे बेचता है उसको डीलर प्राइस बोलते हैं, तो 2,62,000 समथिंग हो गया। ठीक है, और जो उसका एक्चुअल में कॉस्ट प्राइस होता है, जो खरीदता है, किस रेट पे वो खरीदता है, तो ये देखिए किस रेट पे खरीदता है, तो ये कैलकुलेशन है किस रेट पे खरीदता है। तो जैसे जो डीलर का प्राइस होता है, उसमें से 30% उन लोग का प्रॉफिट्स रख के वो कॉस्ट प्राइस होता है। ठीक है, वो 30% प्रॉफिट होता है, तो यहाँ पे माइनस करते हैं, तो कॉस्ट प्राइस ये होता है। और लिफ्टिंग एंड शिफ्टिंग, तो जो भी इक्विपमेंट डालते हैं प्रॉफिट के साथ प्लस मशीन का लिफ्टिंग एंड शिफ्टिंग उसका लेके यहाँ पे डालते हैं, तो यहाँ पे ये ऐसे ही मशीन का कॉस्ट आ गया 2 लाख समथिंग। ठीक है, तो एक्चुअल में 30% प्रॉफिट के साथ। तो ये बेसिकली अपना अपना समझने के लिए करते हैं। ठीक है, तो ये आउटडोर का हो गया। सेम आउटडोर का कंप्लीट होने के बाद आपका इंडोर का हो गया। अब इंडोर में कितना मशीन लग रहा है, इंडोर में 1 खत्म हो गया, अब 2 पे आते हैं। इंडोर में लग रहा है कौन सा टाइप का हो गया, 1.59 टीआर का, 1.28 टीआर का, 50 और 40 का। अब देखिए 4 और 2 6 मशीन लग रहा है, तो सेम जैसे अपना साइड में कैलकुलेशन करने के बाद से कितना रेट है अपना प्रॉफिट मार्जिन और प्लस लेबर रेट जोड़ने के बाद से यहाँ पे 6 मशीन का यहाँ पे कैलकुलेशन हो गया। और उसके बाद से रिमोट का हो गया, तो ये रिमोट का हो गया, तो रिमोट कितना आएगा, 6 आएगा। और रेफनेट कितना आएगा, 5 आएगा। जैसे जितना भी मशीन होता है ना, उसमें जितना मशीन 6 है, तो यहाँ पे रेफनेट 5 लगेगा। तो यहाँ पे ये पूरा हाई साइड में पूरा मशीन, रिमोट और रेफनेट, तो टोटल कॉस्ट आ गया 3,78,522, और उसका 18% टैक्स लेके ये आ गया 4,04,84,547। ये पूरा मशीन का कॉस्ट हो गया। ठीक है, अब आते हैं मशीन का कॉस्ट कैलकुलेट करने के बाद हम लोग को क्या देखना पड़ता है, हम लोग मशीन का सप्लाई करेंगे। तो सप्लाई और इंस्टॉलेशन और टेस्टिंग किसका, गैस पाइपिंग का, जो भी है, तो ये पूरा डिटेलिंग में उसका
लेते हैं, जैसे रनिंग मीटर, ये ड्राइंग्स के हिसाब से, मेजरमेंट के हिसाब से लेते हैं। आपको देखना पड़ता है कितना मीटर का वो पाइप इंसुलेशन है, उसके हिसाब से। तो ये अपना रेट होता है, ठीक है। हर एक कॉन्ट्रैक्टर्स का अलग अलग होता है। तो यहाँ पे जैसे रनिंग मीटर 86 है, 930 के हिसाब से आपका कॉस्ट आ गया। फिर उसके बाद से गैस कितना लगेगा, गैस मान के चलिए कि 1 HP में 1 किलो से कम लगता है, तो जो 10 HP का मशीन है तो 8 किलो अप्रॉक्स ले लिए, तो 930 के हिसाब से उसका रेट आ गया। उसके बाद से सप्लाई उसका इंसुलेशन का हो गया, UPVC पाइप इंसुलेशन, ठीक है। उसका 41 मीटर का लग गया, उसका कॉस्ट आ गया। फिर उसके बाद से कम जो वायर का हो गया, 2 कोर 1.5 mm स्क्वायर mm का 128 हो गया। तो ये कुछ चीज़ें होती है कि जो ड्राइंग्स और मेजरमेंट्स के हिसाब से होता है। उसके बाद से इंस्टॉलेशन किसका, मशीन का, इंडोर का और आउटडोर का। तो इंडोर का 6 मशीन है, उसका कॉस्ट डाल दिए। फिर आउटडोर का, ये देखिए आउटडोर का हो गया, और उसका कॉस्ट डाल दिए। जो टोटल कॉस्ट कैलकुलेशन करने के बाद से ए और बी, ए बोले तो मशीन, बी बोले तो पार्ट, पाइप इंसुलेशन, आपका जो भी इंस्टॉलेशन का प्रोसेस, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया। और फ्लैट्स जैसे मान लीजिए यहाँ पे टोटल आ गया, ये बी बोले तो ये इंस्टॉलेशन वाला हो गया 1,55,000 समथिंग, और 28% GS 18% GST के हिसाब से 1,83,000 आ गया, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पे ये 6,68,000 पार्ट ए और पार्ट बी का हो गया। पार्ट ए का मतलब हो गया मशीन साइड का, बी का मतलब हो गया इंस्टॉलेशन और पाइपिंग और गैस चार्जिंग और मशीन का इंस्टॉलेशन चार्जिंग का। उसके बाद से टोटल BHK कितना है, जैसे यहाँ पे टोटल टोटल 28 BHK। तो ये तो 1 BHK का निकाले ना। तो अगर BHK कितना भी हो, 20 हो 25 हो, तो यहाँ पे बस मल्टीप्लाई करना है 28। तो यहाँ पे पूरा ओवरऑल प्रोजेक्ट कॉस्ट निकल जाएगा। यहाँ पे कितना हो रहा है, 1,87,11,11,000 समथिंग। तो ऐसा पूरा कैलकुलेशन होता है। तो आपको एक अच्छा से समझना है कि पूरा प्रोजेक्ट कैसे बनता है। तो स्टार्टिंग से आप लोग को बताया, सबसे पहले ड्राइंग स्टडी करना है। ड्राइंग के हिसाब से आपको हीट लोड कैलकुलेशन करना है। हीट लोड कैलकुलेशन करने के बाद से BOQ बनाना है। BOQ बनाने के बाद से मशीन सिलेक्शन करना है। मशीन सिलेक्शन करने के बाद आपको पूरा BOQ में इंक्लूड करना है। तो ये फुल प्रोसेस होता है प्रैक्टिकली, ऐसे BOQ बनाते हैं HVAC में। सो थैंक यू, होप आप लोगों को वीडियोस अच्छा लगा होगा। और अगर आपको किसी भी चीज़ का सपोर्ट है, जैसे ड्राइंग्स चाहिए या इसका फॉर्मेट्स चाहिए, तो आप लोग मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आप लोग को हेल्प करूँगा। सो थैंक यू।